ये है भाई हमारे पास किया सोनेट का HTX मॉडल। अब ना इसकी मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ। यहाँ पर कंपनी वालों ने तो दी है ये सनग्लास होल्डर कि आप अपना चश्मे अच्छे से संभाल के इसमें रखो। लेकिन भाई ये जो सनग्लास होल्डर में अगर आप अपने सनग्लासेस रखते हो तब भाई ये इतनी ज़्यादा रैटलिंग नॉइज़ आती है, मतलब जो ख़राब रास्ते होते हैं ना उस पर इतनी ज़्यादा ये जो है वो आवाज़ करता है ना। और भाई हमने कहाँ पर रखे हुए अपने सनग्लासेस, देखो ये है भाई। मतलब भाई इतनी ज़्यादा आती है ना रैटलिंग नॉइज़, क्या ही बताऊँ भाई।